यार सब पूरा गीला हो गया दोस्त। ये हूँ मैं, जिम करवा के। ये है मेरा दोस्त भूपेंद्र। हम जिम से आ रहे हैं। यहाँ पे पानी बरस रहा है, आप लोग देख सकते कभी हैं। सेटिंग के लिए मैंने कभी- नहीं करा, भाई के लिए ऑलवेज। भाई के छाता पकड़ा हुआ है भाई, भाई पर जिसने ऐसा छाता पकड़ा है पूरा गीला हो चुका हूँ। अरे मेरी पीठ पूरी भीग गई यार, मेरे कच्चा भीग गया। हम नेक्स्ट लेवल भीग चुके हैं। ये सेक्सी वाले सब हाँ यार, यार पता है हम मतलब बैग ना होता ना हाँ तो आज मैं यही तो भीग के हाँ यार। देखा